तुम इस बैलून को पार करके दिखाओ। चलो अब। चलो अब तुम इस बलून को पार करके दिखाओ। चलो रोनाल्डो, अब तुम जाओ। दोस्तों, क्या मैं इसे दोबारा पार कर पाऊंगा ये देखने से पहले? बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है, मैं उसे पास कर दूंगी। लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और जाते जाते कमेंट में जय सरस्वती माँ लिखकर अपने 5 सच्चे दोस्तों को जरूर शेयर करना। हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ?